दोस्तों, आपको ये छोटी छोटी एरोप्लेन और झिंगुर जैसी गाड़ियां तो मजाक लग रही होंगी, लेकिन इन्हीं में से एक गाड़ी के अंदर छुपा है दुनिया का सबसे खतरनाक आतंकवादी, जिसने पूरे शहर को तबाह करने की प्लानिंग कर रखी है और अब बस मौका तलाश रहा है। वो एक गाड़ी में चुपचाप बैठा है और मुझे शक है इस सार्क वाली गाड़ी पर। लेकिन आप क्या इंडिया से सच्चा प्यार करते हो? तो इस वीडियो को दिल से लाइक और इस चैनल को दिल से सब्सक्राइब करो और कमेंट में जोर से लिखो इंडिया, और बताओ उस आतंकवादी के साथ क्या होना चाहिए।